ग्लोसरी पैकिंग आपने पन्नी में तो बहुत देखी होगी, लेकिन मैं आपको अब देसी तरीके से किस तरह से यहाँ पे हम एक बड़े से बॉक्स में यहाँ पे हमने जो लकड़ी की राख डाली है, यानी कि लकड़ी जल गई उसकी राख में जो हमने यहाँ पे तुअर का दाना जो यहाँ पे हमने वो स्टोरेज किया है, ये आपको दिखाऊंगा। तो ऐसे ही हम गांव में करते हैं। तो ऐसे ही वीडियो के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। ये सालों तक नहीं बिगड़ती है और पन्नी में थोड़ा सा वो हो जाता है, लेकिन इसमें कुछ नहीं होता। और ऐसे ही देसी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।